दोस्तों, ये लड़का कहीं जा रहा होता है, तभी उसको बहुत जोर से टट्टी लग जाता है। लड़का पाद मार मार के एक नारियल के पेड़ के नीचे टट्टी करने बैठता है। जब लड़का अपना पिछवाड़ा पोंछने के लिए बैग से टॉयलेट पेपर निकालता है तो उसमें टॉयलेट पेपर नहीं होता। लड़का अपने पत्नी को जोर से चिल्ला के बोलता है। लड़की तुरंत अपने फोन से बात करके एरोप्लेन से टॉयलेट पेपर मंगवाती है। एरोप्लेन वाला टॉयलेट पेपर ऊपर से फेंकता है, लेकिन क्या टॉयलेट पेपर लड़का के पास गिरेगा? उसे देखने से पहले आप दूध पीते हो या शराब दूध पीने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यारा नाम कमेंट कर देना। अरे टॉयलेट पेपर तो लड़का के ही पास गिरा। वाओ!